मोटा बिल्ला आराम से बैठकर टमाटर खाता है। तभी एक बाज आता है और टमाटर को छोड़कर चला जाता है। मोटा बिल्ला रोने लगता है। उसे देखकर छोटी बिल्ली उसके पास आ जाती है। बिल्ली से कहती है, चुप हो जाओ माई, तुम्हें खाने के लिए कुछ लेती हूँ। फिर वो दौड़कर बाजार में जाती है, इधर उधर देखती है। तभी काले और हरे रंग का अंगूर दिखता है। उसे टोकरी में लाकर मोटे बिल्ले के पास जाती है और दोनों आराम से बैठकर अंगूर खाते हैं।